क्या आपका बच्चा भी रात में सोते वक्त दांत पीसता है? तो इस साउंड को इग्नोर ना करें। इस कंडीशन को ब्रुक्सिज्म कहते हैं। यूजुअली ये कंडीशन 3 to 10 इयर्स के एज ग्रुप में कॉमन होती है, बट कभी कभी ये कंडीशन देखने को मिलती है अगर बच्चों के पेट में कीड़े होते हैं, जिसके लिए हर 6 मंथ्स में डीवॉर्मिंग करना जरूरी होता है, या बच्चा किसी स्ट्रेस में हो, एंजाइटी में हो, या उसका स्क्रीन टाइम ज्यादा हो। कभी कभी टीथिंग के दौरान भी ऐसी आवाजें आ सकती हैं। यूजुअली परमानेंट टीथ आने के बाद ये साउंड आना बंद हो जाता है, बट अगर आपका बच्चा किसी भी तरह के दांत में दर्द, सर में दर्द या जबड़े में दर्द की कंप्लेन कर रहा है, तो डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें।